दारे का इनाज सल्ला वसम की एक हदीस मुबारक है जिसको सुनन तिरमजी ने रिवायत किया और इसे बयान करते हैं हज़रत इमरान बिन हुसैन रत अल्लाह उन्होंने रिवायत किया कि एक रोज़ वो एक कारी के पास से गुज़रे कुरान मजीद की किरात करने वाले के पास से वो कुरान पढ़ रहा था क़ुरान पढ़ने के बाद उस शख़्स ने हज़रत इमरान से कुछ मांगा सवाल किया और पैसों का तकाजा किया उसके ऊपर उन्होंने अन पढ़ा तो लोगों ने पूछा कि अरे हज़रत ये कारी है आपने इस पर इन लाजन क्यों पढ़ा वो फ़रमाने लगे कि मैंने रसूल सल्ला वसलम को फ़रमाते सुना जो शख़्स कुरान पढ़े और उसे चाहिए कि वो फ़कत अल्लाह से सवाल करे वो फ़कत अल्लाह से सवाल करे और फिर फरमाया इसलिए कि अनकरीब ऐसे लोग आएंगे जो कुरान पढ़कर उसके वास्ते से लोगों से सवाल करेंगे अब जब तकवा जाता रहता है तो इंसान की शख्सियत और किरदार के अंदर बहुत सी तब्दीलियां रूनुमा हो जाती हैं जिसके नतीजे में जो इल्म दीन है और जो नफा बश इल्म है जो कुरान से हासिल होना था आदीस मुबारक से हासिल होना था उसका दरवाजा उसके ऊपर बंद हो जाता है तो इसलिए यह जरूरी है कि जब दीन की तालीम से वाबस्ता हुआ जाए तो अपने अंदर तकवा की खूबियों को पैदा किया जाए और उसको मलहूज खातिर रखा जाए ताकि जब इंसान इल्म दीन के सफ़र पर गामजन हो तो जो कुछ कुरान से सीखे और पढ़े कुरान अपने अल्फाज के साथ उसके बातिन में नूर पैदा करता चला जाए जब कुरान उसके अंदर नूर पैदा करता है दर हकीकत तभी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में उन्हें फिर रास फिल इल्म कहते हैं जो रासिखून है वो वो लोग हैं कि जिनमें इल्म राशि हो गया से मुराद ये कि उन्होंने इल्म सीखा और फिर उस इल्म ने उनके बातिन में नूर पैदा कर दिया और उनको बरक़ात से नवाज दिया